Hello everyone, this is Dwij Goel. I have secured All India Rank 71 in UPSC Civil Services Examination 2022. Today I am here with some interesting course and some interesting thing for you guys. I am getting a lot of queries from aspirants who would be giving their attempt in 2024. So there are three categories of aspirants. The one who are the beginners who would be giving their first attempt in 2024. The other category of student is such who could not qualify the prelims and would be attempting again in 2024. And there is third category of students who would be giving for their improvement in 2024. Like they want to improve their mains or certain portions of the syllabus. So today, me, Dwij Goel, Asa Zuberi, All India Rank 86, and Shubhadosh Sharma, All India Rank 358. So we have came up with this free initiative, which is boot camp for aspirants preparing for 2024 and 2025. So in this initiative, what we would be doing, we would be chalking out a year-on plan for 2024, where we would be discussing all the aspects of the syllabus, and we'll try to cover everything from the top to the bottom of the syllabus, and strategy, sources, and about stress management, time management, and everything which an aspirant should look for while preparing. So for 2024, 2025 attempts, we will be going through this series. In this course, we would be having around 9 live sessions where you can directly connect with us, and we would be more than happy to connect with you and answer your queries. These 9 sessions would be taken by all three of us. Some of the session would be taken by me, some of the session would be taken by Asad, and some of the session would be taken by Shubhadosh. So jo ye sare session honge, no live session, in sare sessions mein hum GS 1, 2, 3 aur 4 sare cover karenge. Kya har kisi ki strategy honi chahiye, kya material humko follow karna chahiye, aur kaise hum abhi se lekar next mains tak apni cheeze plan kar sakte hain, kaise notes bana sakte hain, kaise answer writing kar sakte hain. तो ये सब चीजें हम ये 9 लाइव सेशंस में कवर करने की कोशिश करेंगे, और जितने भी आपके डाउट्स हैं वो रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे. सो इट विल बी फॉर 3 कैटेगरीज ऑफ स्टूडेंट्स. एक तो वो जो 2024 में अपना पहला अटेम्प्ट देंगे, दूसरे वो जो समहाउ अनलकीली जिनका प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं हुआ है. आई अंडरस्टैंड द पेन ऑफ दोस स्टूडेंट्स जिनका प्रीलिम्स क्वालिफाई नहीं हुआ है और उनको पास अगले 1 साल के लिए कोई प्रॉपर लेड आउट प्लान नहीं है. स्पेसिफिकली फॉर दोस स्टूडेंट्स we would be discussing step by step क्या प्रोसेस होना चाहिए, कैसे फॉलो करना चाहिए, और कैसे वो अपने 2024 को आखिरी अटेम्प्ट बना सकते हैं. एंड थर्ड कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स वो, जैसे मैंने बताया, कि जो अभी अपने इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं, जिनका मेंस में सिलेक्शन नहीं हुआ था या किसी तरह मेंस फेल कर गए हैं, तो उनके लिए भी हम प्रॉपर लेड आउट प्लान बनाएंगे कैसे कैसे वो अपने सेक्शन इम्प्रूव कर सकते हैं, स्कोर इम्प्रूव कर सकते हैं, आंसर इम्प्रूव कर सकते हैं. सो इन दिस सीरीज वी वुड बी डिस्कसिंग ऑल दैट. और ये पूरी सीरीज 9 लाइव सेशंस की होगी, और 1 महीने के अंदर हम विद इन 1 मंथ ये पूरा कवर कर देंगे, सो दैट वी डू नॉट टेक मोर ऑफ योर टाइम. सो दीज आर द फीचर्स ऑफ द कोर्सेज: लाइव 10 प्लस आवर्स ऑफ प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, 1-to-1 इंटरेक्शन विद टॉपर्स, आई विल बी देयर, असद विल बी देयर, एंड शुभतोष विल बी देयर. देन देयर विल बी स्ट्रेटजी सेक्शन विद प्रैक्टिकल अप्रोच. We will be discussing about answer writing. We will be discussing about notes making. How can we plan notes? How can we make notes? What are the sources we need to follow while making notes? And there will be special focus on time management and stress management. So this course will be starting from 6th of July. So mark the date, 6th of July. There will be the live first session at 3 p.m. Thereafter, you can get the schedule on the website or in the link. The link of the website is given in the description below. So you can check it out, and you can check the schedule of these sessions. These sessions would be covered in entire 1 month. So these are the first 2 sessions. So session 1 would be taken by me. So I will give a detailed plan for students who could not qualify prelims, and for students who are writing their first, who would be attempting first time in 2024. Also, I'll give a brief idea about note making, how to utilize PYQs, and how to do theme-based preparation. Then I will continue in session 2 about note making. I'll also be sharing some of my notes that will be available free of cost to you. So you can utilize those notes, you can utilize those techniques of note making.
I will be telling about PYQ, how you can utilize the PYQs for notes making and how you can utilize PYQs for theme-based preparation. So theme-based preparation is very essential in UPSC. So I will be discussing on that part also. So these two sessions will be taken by me. Then session number 3 and session number 4. So these will be taken by Shubhatosh Sharma. So, and Shubhatosh had scored really well in GS1. GS1, he has scored 113 marks. So we have designed this course in such a manner that you learn from expert people only. So if someone is expert or someone has expertise in one field, then you learn from that person only. So I will pass to Shubhatosh. So Shubhatosh will be telling about session 3 and session 4 here. Okay. Thank you, Dwij. So first of all, my name is Shubhatosh Sharma and I have secured All India Rank 358 in UPSC CSE 2022. This was my third attempt. और हम लोग जो ये plan लेके आए हैं आप लोगों के लिए ये एक comprehensive plan है जैसा द्विज ने बताया कि तीन section of aspirants हम target कर रहे हैं तो ये free of cost रहेगा और YouTube पे रहेगा जैसा द्विज आपको बता चुका है. Session 3 and session 4 जो पहले दो session होंगे द्विज के जिसमें वो आपके साथ एक border aspects discuss करेगा strategy discuss करेगा उसके बाद जब specifics में जाएंगे answer writing की तो जो सेशन 3 होगा जो मैं लूंगा वो डेडिकेटेड होगा आंसर राइटिंग स्किल डेवलप करने पे. अब आंसर राइटिंग आपको पता है कि मेंस ही गेम चेंजर है. वंस आप प्रीलिम्स क्लियर कर लेते हैं अपने लक के और एफर्ट के साथ उसके बाद आप चाहते हैं कि जो मेंस आप लिखें उसको फर्स्ट एंड लास्ट मेंस बना दें अपना बिकॉज मेंस बहुत ही कम्बर्सम प्रोसेस है बहुत ही टायरिंग प्रोसेस है. आप यकीन मानिए हम सब मल्टीपल मेंस लिखे हुए हैं तो आप दोबारा मेंस नहीं लिखना चाहेंगे. तो सेशन 3 जो है आंसर राइटिंग स्किल का उसमें हम फोकस करेंगे कि आंसर राइटिंग कब स्टार्ट करनी है मेंस के लिए जो 2024 के स्टूडेंट्स होंगे और स्टार्ट करने का अप्रोच क्या है. एक्चुअली क्या है कि सब कहते हैं आपको कि आप आंसर राइटिंग स्टार्ट कर दीजिए बट ये एक्चुअली कोई नहीं बताता कि आप किस पॉइंट से स्टार्ट कर सकते हैं कैसे स्टार्ट कर सकते हैं और कैसे गो ऑन कर रहे हैं उस आंसर राइटिंग के लिए ताकि आपके अंदर कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट होता जाए. तो हम वो केस भी इस कोर्स में डिस्कस करेंगे. उसके बाद ये है कि क्या एक अच्छे आंसर के कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं. अब आंसर लिखना फिर भी एक ठीक बात है बट अच्छा आंसर लिखना उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि आप एक कॉम्पिटिशन में हैं. तो जब तक आप एक आंसर अच्छा आंसर नहीं लिखेंगे तब तक आंसर लिखना वो वर्थ इट नहीं होगा वो उतना फ्रूटफुल नहीं होगा जितना होना चाहिए. तो एक अच्छे आंसर में डिमांड कैसे मीट करनी है कैसे उसे टाइम में खत्म करना है क्या वैल्यू एडिशन करना है ये सब हम इस सेशन 3 में डिस्कस करेंगे आपके साथ ताकि आप एक अच्छा आंसर लिख पाए उसके कैसे मैनेज करें. फिर इसमें अगला पॉइंट है कि हम स्कोर कैसे करें अपना जीएस में 425 और अपना स्कोर जीएस में कैसे इंप्रूव करें. तो दोनों बार जो मैंने मेंस लिखा है उसमें दोनों बार मैंने जीएस में काफी अच्छा स्कोर किया है तो मैं आपको गाइड कर सकता हूँ कि जीएस के स्कोर आप कैसे इंप्रूव कर सकते हैं किस सब्जेक्ट में क्या करने से मार्क्स कैसे आते हैं अच्छे मार्क्स लाने के लिए आपको जीएस में क्या करना होगा. तो ये हम सब सेशन 3 में डिस्कस करेंगे. फिर जैसा द्विज ने बताया कि सेशन 4 में क्योंकि दोनों साल मैंने GS1 में काफी अच्छा स्कोर किया और GS1 एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अराउंड ये बिथ है कि आप GS1 में बहुत अच्छे मार्क्स नहीं ला सकते या फिर आप 100 या फिर 90 से 100 के बीच में ही लाई करके रह जाएंगे. तो मैं उस चीज को ब्रेक करने का उसे एक स्टीरियोटाइप को ब्रेक करने का ट्राई करूंगा प्लस आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने स्कोर को इम्प्रूव कर सकते हैं GS1 में. तो उसके लिए सिलेबस को डिकोड करना कैसे हम डिकोड करेंगे आंसर राइटिंग को GS1 के लिए स्पेसिफिकली सोर्सेज और स्ट्रेटेजी क्या होने चाहिए क्योंकि हमें पता है कि GS1 के डिफरेंट पार्ट है आपके ब्रॉडली अगर बात करूं तो हिस्ट्री ज्योग्राफी एंड सोसाइटी. तो इसके अंदर एक एक टॉपिक को पकड़ के हम बात करेंगे कि हम इसमें कैसे अपने आप को एनरिच कर सकते हैं अपने नोट्स को बेटर बना सकते हैं अपनी आंसर राइटिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं. फिर उसके बाद जो सबसे ज्यादा एक मिसकंसेप्शन या फिर जिसके अगेंस्ट सबसे ज्यादा केओस या क्लाउडीनेस है वो होता है वर्ल्ड हिस्ट्री और पोस्ट इंडिपेंडेंस कैसे प्रिपेयर करें. तो उसके लिए भी हम स्पेसिफिकली डिटेल में बात करेंगे सेशन 4 में कि इनकी प्रिपरेशन कैसे की जा सकती है. और सोसाइटी जो पार्ट है GS1 का उसमें एक्चुअली बहुत स्कोरिंग सब्जेक्ट है क्योंकि ज्योग्राफी टेक्निकल हो जाता है हिस्ट्री थोड़ा टेक्निकल हो जाता है बट सोसाइटी एक ऐसा पार्ट है जिसमें सब लोग अच्छा स्कोर कर सकते हैं प्रोवाइडेड वो कुछ बेसिक्स कवर कर लें. तो हम उन बेसिक्स क्या है उनके बारे में बात करेंगे फिर अपना स्कोर कैसे इंप्रूव कर सकते हैं सोसाइटी वाले सेक्शन में जो कि 80 से 100 मार्क्स के आसपास तक वेरी करता है एक पेपर में GS1 के तो उसमें अपना कैसे मैक्सिमाइज कर सकते हैं स्कोर उसके बारे में बात करेंगे. एंड इसके बाद आपका अगला सेशन जो है उसके बारे में द्विज आपको बताएंगे. सो आई लाइक टू ऐड वन मोर पॉइंट कि जो भी हम GS1 GS2 डिस्कस कर रहे हैं जो भी हम नोट्स मेकिंग या आंसर राइटिंग डिस्कस करेंगे
तो उसके एक माइक्रो नोट्स फॉर्मेट में या उसकी कुछ स्लाइड्स हम आपको प्रोवाइड करेंगे अपने नोट्स में से। इनफैक्ट GS1 में जो कुछ स्लाइड्स हैं, जो हमारे नोट्स हैं वर्ल्ड हिस्ट्री के या पोस्ट इंडिपेंडेंस के, तो वो हम फ्री वो भी फ्रीली प्रोवाइड करेंगे। उनकी PDFs आपको फ्रीली अवेलेबल हो जाएंगी, ताकि आपको इधर उधर कहीं भागना ना पड़े और आपको टॉप टू बॉटम एक स्ट्रेटेजी एक जगह सब अवेलेबल हो जाए। सो सिमिलरली GS2, अगेन आई विल बी टेकिंग GS2। GS2 में आई हैव स्कोर्ड 124, लास्ट ईयर आई स्कोर्ड 100 मार्क्स, सो आई हैव इंप्रूव्ड फ्रॉम 100 टू 124। सो आई विल बी डिकोडिंग द सिलेबस ऑफ GS2 की GS2 का सिलेबस ब्रॉडली तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, क्वालिटी, गवर्नेंस एंड IR। तो उसको कैसे प्रिपेयर करना है, क्या क्या उसके सोर्सेज रहेंगे, क्या स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है, और वैल्यू एडिशन क्या करना है, कहाँ से करना है और कितना करना है। सो आई विल बी डिस्कसिंग वैल्यू एडिशन का पूरा पार्ट कि क्या कहाँ से डिस्कस करना है, और जो जो रिसोर्सेज और मटेरियल हमारे पास अवेलेबल है वो भी हम मटेरियल प्रोवाइड करेंगे, ताकि आपको GS2 के लिए इधर उधर कहीं ना जाना पड़े और इधर उधर कहीं भी पैसे खर्च ना करने पड़े, हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सब चीज प्रोवाइड करा पाए। सिमिलरली फॉर पॉलिटी क्लास, पॉलिटिक में क्या वैल्यू एडिशन होता है, लक्ष्मीकांत को कैसे पढ़ना है, कैसे कंटेंट को मैक्सिमम तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, इफेक्टिव तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं, सो मैं वो भी डिस्कस करूंगा उसमें। गवर्नेंस में बहुत बड़ा चैलेंज रहता है कि गवर्नेंस में इसमें नोट मेकिंग कैसे करनी है, तो स्टेप बाय स्टेप टॉपिक बाय टॉपिक में सब टॉपिक की आपको नोट मेकिंग भी बताऊंगा, और जो मेरे पास वैल्यू एडिशन मटेरियल अवेलेबल है मैं वो भी प्रोवाइड कराऊंगा। सिमिलरली गोज फॉर IR क्लास, IR को कैसे अप्रोच करना है, स्टैटिक और डायनामिक पोर्शन कैसे कवर करना है, क्या क्या सोर्सेज रहेंगे, तो वो सब मैं इस क्लास में डिस्कस करूंगा। सेशन 6 अगेन वुड बी टेकन बाय शुभतोष, व्हिच इज रिलेटेड टू GS3, सो शुभतोष वुड बी टेलिंग अबाउट दैट। Yeah, so session 6 में हम लोग GS3 के बारे में बात करेंगे डिटेल में, और मेनली GS3 में आपने सुना होगा कि काफी ज्यादा कंफ्यूजन रहता है अराउंड चीजें कि इकोनॉमी है उसमें कहाँ से इकोनॉमी कवर करनी है, बिकॉज जो आप तैयार करते हो वो प्रीलिम्स के लिए तैयार अलग से पढ़ना। GS3 में लोगों को ये पार्ट ऐसा है जिसमें अच्छे से तैयारी करने पर आप स्कोर मैक्सिमाइज कर सकते हो, फॉर एग्जांपल इंटरनल सिक्योरिटी हो गया आपका या एनवायरनमेंट के क्वेश्चंस हो गए, तो आप उन्हें कहाँ से प्रिपेयर करके अपना मार्क्स स्कोर कर सकते हो, तो हम उस बारे में डिस्कशन करेंगे। फिर एग्रीकल्चर का जो पार्ट है उसमें जो सब पार्ट है उनके बारे में बात करेंगे कि हम इन्हें कैसे डील कर सकते हैं और कौन से सोर्सेस से हम इन्हें पढ़ के अपना स्कोर इम्प्रूव कर सकते हैं। देन GS3 में आई विल ट्राई टू शो यू कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की कितनी इंपॉर्टेंस हो जाती है जब हम बात करते हैं एग्रीकल्चर की या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की, बिकॉज मैं आपको ये दिखाऊंगा कि पास्ट में भी क्वेश्चंस जो पूछे गए हैं उन्हीं से लिंक करके UPSC आपसे कैसे आगे के क्वेश्चंस बना के पूछता है। एंड देयर आफ्टर सबसे इंपॉर्टेंट चीज आखिरी में कि वैल्यू एडिशन के चाहिए और उसमें से आपको कितना टाइम वैल्यू एडिशन को देना है, तो ये सब हम एक डिटेल्ड प्लान के साथ डिस्कस करेंगे और आपका डे वाइज और मंथ वाइज पूरा एक आइडिया देके चलेंगे आपको कि आप इतने समय में ये पार्ट कवर कर सकते हैं, ताकि आपकी जो प्रिपरेशन है वो एक कॉम्प्रिहेंसिव वे में और एक स्ट्रीमलाइन वे में हो। असद विल बी टॉकिंग अबाउट अदर सेशंस। असद ओवर टू यू। हेलो एवरीवन, मायसेल्फ असद जुबेरी एंड आई विल बी टेकिंग द सेशन। एज यू कैन सी आई विल बी टेकिंग सेशन नंबर 7, 8 and 9 हियर। And as Duis has rightly introduced me, I have secured an All India rank of 86 in UPSC Civil Service Exam. So, हम लोग अभी बात कर रहे थे जैसे Duis और Shubhdosh ने cover करे एक basic aspects of GS 1, 2, 3. Now this comes to my part where I did a little well in this paper is as ethics and essay strategy. So essay का जैसे मैंने last year से अपना score improve किया, I have scored 130 this year, which is a good score. So, हम लोग सेशन 7 में GS4 की बात करेंगे, इन विच वी विल बी टॉकिंग अबाउट कि एथिक्स में आंसर राइटिंग कैसे करते हैं, एथिक्स का थ्योरी कैसे प्रिपेयर करते हैं, एथिक्स का केस स्टडी कैसे प्रिपेयर करते हैं, एथिक्स के थ्योरी और केस स्टडी में आंसर्स किस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है, हाउ टू मेक योर आंसर डिफरेंट इन एथिक्स। सो हम लोग थोड़ा क्रिएटिवली डिस्कस करेंगे कि हम एथिक्स के पेपर को किस तरह से अप्रोच कर सकते हैं। हम लोगों ने जैसे मैंने 2017 में 7 में प्रिपेयर किया था, How can you use such a strategy to form your group notes or something like this? So, ये मैं GS4 strategy अपना session 7 में आपके साथ discuss करूँगा, ताकि comprehensively आपको थोड़ा समझ में आए कि इस paper की demand क्या है और what is being actually rewarded in this exam. Because मैंने अपना score 94 से 119 improve किया है इसमें. So, I have jumped 25 marks in last 1 year.
सो वॉट आर थिंग्स दैट आई डिड राइट एंड वॉट आर थिंग्स आई वॉज डूइंग रॉन्ग लास्ट ईयर. तो इन चीजों इन दोनों आस्पेक्ट पे हम लोग फोकस करेंगे. मूविंग अहेड सेक्शन सेशन 8 जो होगा वो हमारा रहेगा एसे के ऊपर. सो मैंने कुछ एक बहुत ही साइंटिफिक सा प्लान अपना एसे का कुछ डिवाइस किया है इन विच आई हैव सम स्टेप्स कि हम फिलोसफिकल एसे को स्पेशली किस तरह से अप्रोच कर सकते हैं, उसमें हम लोग किस तरह से एक अच्छा एसे लिखने की तरफ बढ़ सकते हैं, व्हाट आर द स्टेप्स दैट वी कैन टेक, व्हाट रिसोर्सेज दैट वी कैन फॉलो, एसे का डिस्कशन कर सकते हैं. हम एक लाइव एसे राइटिंग भी कर लेंगे इन विच आई विल बी टेकिंग अ टॉपिक एंड इन दैट सेशन वी विल बी डिवाइसिंग द टॉपिक विद यू ऑन चैट, ताकि आपको एक एक्सरसाइज मिल जाए कि जो स्टेप्स मैंने फॉलो करे थे वो स्टेप्स आप भी फॉलो कर सकते हो इन योर एसे पेपर टू स्कोर अ लिटिल वेल. एसे पेपर का स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है, विल डिस्कस अबाउट दैट. विल डिस्कस अबाउट के क्या डूज एंड डोंट्स हैं हमारे एसे के पेपर में, ठीक है. सो दिस इज समथिंग दैट वी विल डिस्कस. कंटेंट कैसे बनाना है एसे राइटिंग के लिए, व्हाट आर द सोर्सेज दैट कैन बी फॉलोड, बहुत ही कम टाइम में बहुत ज्यादा सोर्सेज जो आपको मिल पाए, ठीक है. आप डेली क्या कर सकते हो हैबिट बना सकते हो एसे के लिए, वीकली क्या कर सकते हो एसे के लिए थ्रू आउट द ईयर. सो वी गोइंग टू टॉक अबाउट दिस बिकॉज इन माई व्यू GS4 पेपर एंड एसे पेपर एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव गोल्ड माइन है यूपीएससी के लिए, वेर यू कैन एक्चुअली मेक अ डिफरेंस एंड आई वॉज एबल टू मेक अ डिफरेंस दिस ईयर बाय द यूज ऑफ दीज टू पेपर्स. सो वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट दिस. और ये उनके लिए भी है जो लोग अभी तक स्ट्रगल कर रहे हैं विद लो स्कोर्स इन देयर एसे एंड GS4, बिकॉज आई वॉज ऑल्सो स्ट्रगलिंग विद दैट एंड आई वॉज ग्लैड दैट आई कुड कम आउट ऑफ इट एंड आई विल लव टू हेल्प यू इन दैट. उसके बाद मैं सेशन 9 जो लास्ट सेशन होगा आई विल बी टॉकिंग अबाउट ये जो आपके रिसोर्सेज हैं, आप वैल्यू एडिशन कहाँ से कर सकते हैं अक्रॉस द पेपर्स एक्सेप्ट द ऑप्शनल. आप वैल्यू एडिशन किन किन सोर्सेज से कर सकते हैं, जैसे हम लोगों ने योजना का यूज किया है मन की बात के, हम लोगों ने सुनकर और उसके पैराग्राफ्स पढ़ के वहां का यूज किया है, सांसद टीवी डिबेट्स का इस्तेमाल किया है हमने, और इन सब चीजों को आपको पूरा पूरा नहीं देखना है. दैट इज वॉट वी आर डिस्कसिंग हियर, हाउ टू यूटिलाइज दीज रिसोर्सेज इन द मोस्ट ऑप्टिमम टाइम. वॉट आर द प्लेसेज दैट यू कैन रिफर टू कवर दीज सोर्सेज विदाउट एक्चुअली कवरिंग दीज सोर्सेज, तो हम लोग उस पर डिस्कस करेंगे. आपको ये पढ़ के ये नहीं लगना चाहिए कि मैं आपको बोलूंगा कि आप योजना हर महीने पढ़िए. वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट हाउ टू कवर दैट पार्ट ऑफ योजना इन अ वेरी शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम, व्हाट आर सोर्सेज दैट यू कैन यूज. सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इट. अपार्ट फ्रॉम दैट हम लोग लास्ट में एक PYQ एनालिसिस करेंगे, कैसे PYQ को यूज करके अपने लूप होल्स जो है आपके आंसर राइटिंग में या फिर आपके नोट पिकिंग में हम लोग उसको फिलअप कर सकते हैं. सो दिस सेशन विल बी कॉम्प्रिहेंसिवली अक्रॉस द पेपर्स फ्रॉम GS1 to 4 एज वेल एज एसे and something about optional but not very comprehensive about it. Ye mainly jo mera focus rahega is pe is about value addition. So these are 3 sessions that I intend to take and I hope that you will benefit from it. So these are complete 9 sessions. So link is in description. You can enroll in this course. The course is completely free of cost and it is available freely. It will be available on YouTube. So jo hamare live sessions honge wo YouTube par live honge. आप कोर्स एनरोल कर सकते हैं ताकि आप जो PDFs और मटेरियल्स हम लोग प्रोवाइड करेंगे वो एक्सेस कर पाए और उनका यूज कर पाए. सो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है. मुझे लगता है कि इनफैक्ट मुझे लग रहा था कि जब हम ये कोर्स लॉन्च कर रहे थे कि अगर हम तीनों को भी ऐसा कुछ कोर्स मिला होता लास्ट ईयर तो काफी अच्छा रहता, कि जहां पर आपको डायरेक्ट टॉपर्स से इंटरेक्ट करने मिल रहा है लाइव सेशन के थ्रू, उनसे सीखने मिल रहा है कि क्या चीजें कर सकते हैं और क्या चीजें नहीं कर सकते हैं. प्लस ये हम लोग ऐसी स्ट्रेटेजी फॉलो कर रहे हैं या ऐसी चीजें बता रहे हैं जो कि 3 लोगों के लिए वर्क किए हैं और उसके साथ मेरे और भी फ्रेंड्स हैं उनके लिए भी वर्क किए हैं. सो विल बी डिस्कसिंग कि क्या चीजें वर्क कर सकती हैं, क्या चीजें आपके लिए वर्क नहीं कर सकती हैं, कैसे स्कोर इंप्रूव कर सकते हैं. जैसे कि मैंने बताया कि ये 3 टारगेट ग्रुप्स के लिए है, सो हम तीनों का ध्यान में रख के उनके अकॉर्डिंग कॉन्टेंट प्रोवाइड करेंगे और उनके अकॉर्डिंग ही गाइडेंस उनको प्रोवाइड करेंगे. सो प्लीज एनरोल एंड दिस विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम 6th of July. 6th of July को पहला लाइव सेशन होगा. Thereafter, in this month only, we'll try to cover all the sessions. So, see you soon. Thank you so much.